सो गाइज़ आज हमें आया था एक भजन का काम जिसमें हम लोग लेके जा रहे थे कुछ अपने सेटअप, जिसमें है कि एक डायनाटेक का मॉनिटर है सिंगल 15 इंच का जो कि एक्टिव मॉनिटर है। इसके अंदर भी सेम वही डायनाटेक का एक्टिव मॉनिटर है और इसके बगल में जो रखा हुआ ये यामाहा का MGP16XU मिक्सिंग कंसोल जो कि अच्छा बजता है। और फिलहाल इसके नीचे जो है स्टेबलाइज़र है जो कि इस पूरे बॉडी को स्टेबलाइज़ करेगा इलेक्ट्रिसिटी से। ठीक है, तो चलो हम लोग चलते हैं अपने स्पॉट पे। आज हमारे टोटो वाले भैया ये अंकित भैया आने में आज जो लेट किए हैं उसके बाद भी इन्होंने बहुत मदद की, हालांकि ये पूरे सामान को लोड करने में इनके गाड़ी में देख सकते हैं लोड करने में जो हमारी हालत खस्ता होती है। तो गाइज़ प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें इस चैनल को ताकि हम लोग इस तरह से आपके लिए कंटेंट बना पाएँ। सो ये गाड़ी को लोड करने के बाद हम लोग निकल जाएंगे अपने स्पॉट पे। ठीक है, स्पॉट में हमारा ऑलरेडी सिंगर वहाँ वेट कर रहे थे तो हम फटाफट निकल जाते हैं अपने स्पॉट के लिए। तो जाने के बाद देखिए जैसे कि हम लोग अब पास में था तो पहुंच चुके हैं। पहुंचने के बाद ये फैक्ट्री में एक बाबा हम लोग को मिलते हैं, बहुत खुश होते हैं हमसे बात करके, तो इनसे मैंने हाई करवाया अपने चैनल के लिए वीडियो में। और उसके बाद ये फ़िलहाल मैंने जो सेटअप रखा है ये देख सकते हैं। पहला जो दिया मैंने ऑर्गन को दिया एक मोनो जैक है जो ये खुश थे। इसके बाद इन्होंने एक चाटी में दे दिया ढोलक को और इन्हीं का एक बाया दे दिया इसके बगल में। और वोकल के लिए मैंने एक इनको और एक वोकल के लिए एक इनको दे करके इनका सारा सेटअप हो गया। उसके बाद मॉनिटर को जो प्लेसमेंट किया था मैंने एक राइट में लगाया था और एक लेफ़्ट में लगाया था, दोनों से अच्छा ही बैलेंस था। तो चलिए अब भजन का आनंद आपको दिलाते हैं ये वोल्टेज स्टेबलाइज होते हुए। बोलिए सच्चे दरबार की। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।